हे गाइस, मेरा में नवीन आप देखें नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे रियलमी 5 प्रो एंड 5i के बारे में। गाइस आज का हमारा टॉपिक है कीबोर्ड साउंड सेटिंग्स, हाउ टू इनेबल एंड डिसेबल कीबोर्ड साउंड। तो गाइस कैसे अपने फोन में देखिए आप कीबोर्ड साउंड को इनेबल एंड डिसेबल कर पाएंगे, तो इस वीडियो में हम सब जानेंगे। तो गाइस वीडियो को आखिरी देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब के लिए चुका। तो गाइस बिना डिमोस कर यह वीडियो स्टार्ट करते। तो आप अपने फोन में देखिए सेटिंग्स में जाइएगा एंड यहाँ पे आपको आगे देखिए एडिशनल सेटिंग्स ऑप्शन पे। एंड यहाँ पे आपको देखिए फोर्थ ऑप्शन दिया आता है कीबोर्ड एंड इनपुट मेथड वाला, तो आप क्लिक करिएगा। एंड यहाँ पे आपको देखिए कीबोर्ड पे क्लिक कर देना है। एंड यहाँ पे आपको देखिए सेकंड ऑप्शन दिया आता है प्रीफरेंसेस वाला, तो आप क्लिक करिएगा। एंड यहाँ पे आपको नीचे में देखिए साउंड ऑन कीपैड ऑप्शन दिया आता है, तो आप इसे ऑन करिएगा। तो गाइस जैसे आप इसे ऑन करेंगे तो आपके फोन में कीबोर्ड साउंड इनेबल हो जाएगा। एंड यहाँ से देखिए आप अपने फोन में कीबोर्ड के वॉल्यूम को कंट्रोल कर सकते हैं अपने फोन में। अगर आप अपने फोन में देखिए कीबोर्ड साउंड को डिसेबल करना चाहते तो इस टाइप से देखिए आप अपने फोन में कीबोर्ड साउंड को डिसेबल भी कर पाते। तो इस टाइप से देखिए आप अपने फोन में कीबोर्ड साउंड को इनेबल एंड डिसेबल कर पाते। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।